Hello and welcome to this special chat on News Mobile. The simmering anti-China sentiment has boiled over this week after the violent clash on the line of control in Ladakh's Galwan Valley that left 20 soldiers dead and scores injured. Diplomatic parleys and military-level talks will continue to try to defuse the situation, but the slogan of boycott Chinese products to fight back economically is also gaining a lot of ground. In fact, there have been calls to even stop eating Chinese food and even boycott Chinese restaurants. How will this play out in the coming days? To discuss this, I have with me Mr. Praveen Khandelwal, National Secretary General of the Confederation of All India Traders, GATE, and we have the President of the National Restaurant Association of India, NRAI, Mr. Anurag Katyar. Praveenji and Katyarji, thank you so much for joining us for this discussion on News Mobile. Thank you for having us here, Anisha. All right, so let me begin. Mr. Katyar, this whole call about even boycotting Chinese food and Chinese restaurant, how feasible is this? The Chinese food that we eat, is it really even Chinese? So let me begin by saying that I am all for giving any blow to Chinese products, okay? Things that can hurt Chinese economy. And let me tell you, the Chinese restaurants in India are not one of them. These restaurants are owned by Indians, mm-hmm. operated by Indians, consumed by Indians. The products are anything but an assault on the sensibility of a true blue Chinese culinaire, because they have never heard of a gobi manchurian or a chicken lollipop or a banchan soup. That's what we do. What I am trying to say on a very serious note is very simple. Ye jo khana bik raha hai, Chinese khana Hindustan mein, ye Hindustani companies dwara bana ke Hindustani jo hamare karmchari hain wo bana rahe hain aur Hindustaniyon dwara khaya ja raha hai. Isse Chinese ke hit ko koi fayda nahi pahunchaya ja raha hai aur isko band karke Chinese ko koi hum नुकसान भी नहीं पहुंचा पाएंगे. लेकिन जो चाइनीज इंग्रेडिएंट बाहर से आते हैं उन सारी चीजों पर बिल्कुल धीरे धीरे सब चीजों को बंद कर देना चाहिए. आई एम ऑल फॉर इट. इनफैक्ट अगर मैं आपको बताऊं, एक रोज पहले मैंने ये कोट आई थिंक एक अखबार को दिया था, इट्स टाइम फॉर इंडस्ट्री कैप्टन्स टू बी इंडियन सिटीजंस फर्स्ट एंटरप्रेन्योर्स लेटर. करंटली चाइना नीदर सीम्स ट्रस्टवर्दी नॉर वर्दी ऑफ बायलैटरल ट्रेड. एन अब्रप्ट स्टॉपेज ऑफ टोटल ट्रेड विल नॉट बी फिजिबल. But a phased time-bound reduction of trade must start. Remember, modern-day wars are not fought only at the borders. And I stick to those lines. Thank you. Really rightly said, Mr. Katyar. But Praveen ji, jab Chinese products ki baat hai, jo Anurag ji keh rahe hain, theek hi keh rahe hain ki Chinese khana jo Indians banate hain, usse China ko kya nuksan hone wala hai? Par agar hum Chinese mobile khareedte hain, agar hum Chinese TV khareedte hain, तो इससे चाइनीज कंपनी को सीधा सीधा फायदा होता है. हम अब आज मार्केट में जाए तो सब चीज ही चाइनीज है. हम कैसे चाइनीज प्रोडक्ट्स को बॉयकॉट कर सकते हैं, क्योंकि जो विकल्प है, जो ऑल्टरनेटिव्स हैं, वो एक तो इतने ज्यादा नहीं है, या तो बड़े महंगे, क्या करें? देखिए अनिशा जी, व्हेन वी गेव अ कॉल फॉर बॉयकॉट चाइनीज प्रोडक्ट ऑन 10th ऑफ जून of this year, around 10 days back, we made it very clear that our campaign of boycott Chinese product restricts to those almost 3,000 products which are being manufactured in China, import from China to India, and alternatively, the Indian products are very much available in our country. हमने उसको ध्यान में रखने के बाद हमने 500 ब्रॉड कैटेगरीज की एक लिस्ट हमने रिलीज करी, और वो ब्रॉड कैटेगरीज कंटेन मोर देन 3,000 प्रोडक्ट्स. तो फर्स्ट वी नीड टू अंडरस्टैंड व्हाट इज द पैरामीटर्स ऑफ आवर कैंपेन. सिंस लास्ट 4-5 डेज आई एम टॉकिंग टू वेरियस चैनल्स एंड मीडिया पर्सन्स. सबने उसको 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 मिस इंटरप्रेट कर दिया.
किसी ने कहा कि मोबाइल कैसे नहीं बंद होंगे, किसी ने कहा कि टेक्नोलॉजी नहीं होगी। मैंने हर चैनल पर यह बताया कि चाइना से चार तरीके से इम्पोर्ट होता है, एक रॉ मटेरियल, दूसरा सॉरी एक फिनिश्ड प्रोडक्ट, दूसरा रॉ मटेरियल, तीसरा स्पेयर पार्ट्स और चौथा टेक्नोलॉजी ड्रिवन गुड्स। अभी कॉन्फेडरेशन ऑफ ऑल इंडिया ट्रेडर्स का जो ये कैंपेन है, दिस कैंपेन इज रेस्ट्रिक्टेड टू फिनिश्ड प्रोडक्ट्स ओनली। अभी उसका उससे बियॉन्ड हमने जान देंगे, अगर हमने सारा एक साथ कह दिया कि सब बायकॉट कर दो, इट इज नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल, क्योंकि हमारे पास अल्टरनेट नहीं है। तो हमने ये तय किया कि वो जो 3000 प्रोडक्ट है, वो 3000 प्रोडक्ट का अगर हम बॉयकॉट कर दें ओवर ए पीरियड ऑफ 1.5 years, वी हैव सेट अ डेडलाइन कि दिसंबर 2021 तक हमने यदि इसको बॉयकॉट कर दिया तो चाइना को हम 1,00,000 करोड़ रुपए के व्यापार की का घाटा पहुंचा देंगे। चाइना का अभी इस समय जो हिंदुस्तान के साथ ट्रेड है वो 5,25,00,000 करोड़ रुपए का है। तो अगर हमने 1.5 साल में 20% भी हमने उसका ट्रेड रोक दिया तो ये हमारी बहुत बड़ी हमारी सक्सेस होगी। तो इससे बियॉन्ड हमने कभी कुछ कहा ही नहीं है। और मैंने सुना हमारे एक वरिष्ठ केंद्रीय मंत्री को जिन्होंने कहा कि चाइनीज रेस्टोरेंट में जाना छोड़ देना चाहिए। हम ये नहीं कर सकते। और अनुराग जी ने बिल्कुल ठीक कहा कि ऐसा करके हम अपनी इंडस्ट्री को, अपने स्किल को किल कर रहे हैं। अगर हम अपने स्किल भी किल करेंगे और चाइना को बॉयकॉट भी करेंगे तो हम फिर हमेशा वही गांव का भारत रह जाए। हमें ये देखना है कि हमें चाइना के अल्टरनेट, हमने इस कैंपेन को इसलिए डिजाइन किया चार फेज में कि बाई 2021 we will boycott 3000 products, then it will give a signal not only to China but across world that India can do it. Yes. Secondly, in the meantime, we are talking to the government. We are telling government ki we need to have alternate Indian or indigenous products in our country. So hum government ke sath baith kar ke wo list bana rahe hain ki wo list kaun si hai jiske ab usme do baatein hain. एक तो हमें देखना है कि चाइना का अल्टरनेट सोर्स हमें अगर अवेलेबल है तो हम वहां से लेंगे या हम अपने यहाँ पर डेवलप करेंगे। और मैं इसमें ये ऐड करना चाहता हूँ कि हमने बहुत स्टडी करी है, स्टडी करने के बाद हम इस नतीजे पर पहुंचे कि जो इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट की बात हो रही है वो सारे इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट का वायबल अल्टरनेट ताइवान है। ताइवान इज फुल्ली केपेबल टू गिव अस द क्वालिटी एंड द मैन्युफैक्चरिंग आर्ट ऑफ दोज इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स व्हिच आर रिक्वायर्ड इन इंडिया टू अ ग्रेटर एक्सटेंट। तो इसमें देखिए वन गो से नहीं काम चलेगा, वी हैव टू कैटेगराइज इनटू द थिंग्स। और आई स्टैंड फुल्ली विद एनआरएआई, देयर इज नो नीड। ये तो अब ये मेरी मर्जी है, मैं कल को मैं जैपनीज खाना खाना चाहता हूँ तो मैं तो बन तो हिंदुस्तान में रहा है। और चाइना की सब्जी अगर मान लीजिए चाइना में मिल रही है तो गवर्नमेंट चाइना की सब्जी को बैन कर दे। दैट इज माय पॉइंट। ठीक है अनुराग जी, आई जस्ट वांट टू अंडरस्टैंड, यू सेड द इंग्रेडिएंट्स वील ट्राई टू रिड्यूस व्हाटएवर दैट कम्स फ्रॉम चाइना, कैन यू टेल अस टू व्हाट एक्सटेंट ऑफ द परसेंटेज इज योर kitchen equipment or your raw materials that you are using in restaurants comes from China? Is it a small amount? Is it a big amount? Very small. Kitchen in terms of your kitchen ingredients, it'll be a single digit figure. Okay. Only very elite restaurants import food from there. There could be some consolidators who are getting a few things, but there are ample alternatives available. So that's not a concern. Yes, I agree, when we build a restaurant, we sometimes get our furnitures, some what I call non-technical instruments from there, but there are enough opportunities in India, and somebody has to make the beginning. As Khandelwal ji was very rightly saying, कहीं ना कहीं शुरुआत तो करनी पड़ेगी। Because मैं आपको Anisha एक और बात बोलूँ, if I go back on history because I read a bit of it, I'm sure when Gandhi ji would have said Swadeshi, लोगों ने तो वैसे ही मजाक उड़ाया होगा, कपड़े जला के क्या फायदा? पर ऐसी छोटी शुरुआतों से
बड़ी चीजें बनती हैं। मुझे पूरा भरोसा है 25 साल पहले जब किसी ने कहा होगा इंडिया आईटी में वर्ल्ड लीडर बनने का मादा रखती है, तो आई एम श्योर कई लोगों ने कहा होगा कि यार नॉलेज इकोनॉमी में इंडिया का क्या हिस्सा होगा। पर आज हम वहां पहुंचे हैं। ऐसा नहीं है कि हमारी काबिलियत नहीं है, हमारे पास बहुत काबिलियत है, हमारे पास बहुत कैपेबिलिटीज है, and I'm very certain we'll reach there. Nothing is going to stop because something stops importing from China. Electronic and all, yes, where they have a far bigger hegemony over other countries, may take a little while, as Mr. Khandelwal said rightly, but in a time-bound manner, everything can be resolved. Today, manufacturing cannot remain the sole domain of the Red Dragons, very clearly. मैं आपसे ये पूछना चाहती थी खंडेलवाल जी, आपको लगता है कि दृढ़ निश्चय कर लिया है इंडियंस ने? जैसे अनुराग जी बता रहे थे क्रांति आई थी जब महात्मा गांधी जी ने कहा था स्वदेशी होगी सब चीजें, क्रांति आई थी, हमें आजादी मिली थी। आपको लगता है कि दृढ़ निश्चय है लोगों का? इज द रिजॉल्व स्ट्रॉन्ग? बिकॉज ऑन वन साइड पीपल आर सेइंग वी विल नॉट buy Chinese mobiles and Chinese products. On the other side, we see, you know, a Chinese phone came out with a flash sale and it was over in minutes. People are still, you know, buying Chinese mobiles. So, what would you say? Anisha, January se main customer ke behavior ko dekha. January mein jab COVID broke out hua. जी जनवरी से लेकर के और अभी ये जून आ गया, इस दौरान हमारी दुकानें बंद रही और अब दोबारा खुली है। आई कैन वाउच फॉर इट कि देयर इज ए कंसिडरेबल डायगोनल बिहेवियरल चेंज इन द कंज्यूमर। ना अभी क्या है कि कंज्यूमर को अगर आप चाइनीज प्रोडक्ट दिखाएंगे तो बहुत से मेरे ट्रेडर्स ने मुझे ये कहा कि कंज्यूमर ने कहा कि चाइनीज तो इसको तो दूर रखो, अब आप इसका कोई अल्टरनेटिव दिखाओ। उसने ये नहीं कहा कि मुझे इंडियन अल्टरनेट दिखाओ, उसने कहा इसका अल्टरनेट कोई हो तो मुझे आप दिखाओ। ये जो कंज्यूमर का जो बिहेवियर बदल रहा है, इट इज गोइंग टू इंडिकेट दैट द एंटायर नेशन स्टैंड्स यूनाइटेड टुडे इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि लोग बोलते हैं कि चाइना सस्ता है। मैंने टीवी चैनल्स की डिबेट में पिछले चार दिनों में कहा कि ये एक एयर में चीज चल रही है कि चाइना सस्ता है। आप मुझे स्पेसिफिक इंस्टेंस कोट करो कि बताओ कि ये चाइना का था, ये सस्ता है और ये महंगा है, तो कोई मुझे बता नहीं पाया। मैंने कहा आप चाइनीज सामान खरीदते गए? मैं तो नहीं गया। अरे आप गए नहीं, आपने सुना है। तो ये चाइना का सिनिस्टर कैंपेन 2000 में शुरू हुआ। एक एग्जाम्पल देना चाहती हूँ, जब दिवाली आती है हम जाके लाइटें लेने जाते हैं, और अगर आप कहीं भी मार्केट में जाएं तो सब जगह आपको चाइनीज लाइटें ही मिलती है। इंडियन लाइट्स इतनी कम है, चाइनीज हमें अपने गणेश आइडल्स भेज रहे हैं। अब गणेश आइडल्स को हम सरासर बोल सकते कि हम नहीं लेंगे, क्योंकि हमारे आर्टिसंस है जो ये बहुत अच्छा बनाते हैं और हम उन्हीं से लेंगे। ये चाइनीज लाइट्स कुछ चीजें सब जगह इतनी होती है जो हमें इंडियन अल्टरनेटिव नहीं मिल रहा है, इसका हम क्या करें? मैं आपको अनिशा जी, मैं आपको ऑनेस्टली कन्फेस करना चाहता हूँ। सब 2000 में चाइना ने ये तय किया कि बहुत स्ट्रेटेजिकली वो हमें हमारी इकोनॉमी में सिर्फ मारेगा, और ओवर द पीरियड ऑफ टाइम चाइना विल मेक अस 80-90% डिपेंडेंट अपॉन चाइनीज प्रोडक्ट। 2001 में चाइना से जो हमारा इंपोर्ट था दैट वाज ओनली $2 billion। यस, टुडे इट इज $70 billion। सो ओवर अ पीरियड ऑफ 20 इयर्स देयर इज अ फिनोमिनल इंक्रीज ऑफ 3,500%। और इसमें हमारा डेफिसिट उनके साथ $65 billion है। हम सब कुछ हम बेच रहे हैं, वो काफी कम है। अब हमसे गलती क्या हुई है, मैं आपको वो बताने जा रहा हूं। 20 साल में सरकार ने, इंडस्ट्री ने और ट्रेडर ने इस बात को कभी ध्यान नहीं दिया कि चाइना धीरे धीरे करके कहां तक पहुंच रहा है, और हमें कहीं ना कहीं ब्रेक लगाना चाहिए। इंडस्ट्री और ट्रेडर देवर सिटिंग इन ए कंफर्ट जोन, इंक्लूडिंग प्रवीण खंडेलवाल।
we were sitting in a comfort zone and we never tried to locate the alternate avenues of China. हमें लग रहा था कि चाइना से माल हमको मिल रहा है और उसमें पैसे ज्यादा कमा रहे हैं, हमें क्या जरूरत है, हमारा तो एक ही काम है वो प्रॉफिट को देखना. गवर्नमेंट की गलती है कि गवर्नमेंट ने कभी भी उसको देखा नहीं कि इस पर क्या होना चाहिए. कहीं पर भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज नहीं किया गया. तो 20 साल में चाइना, देखिए चाइना अपनी वजह से हिंदुस्तान में नहीं बढ़ा है, चाइना हिंदुस्तान में हिंदुस्तानियों की वजह से बढ़ा है. 100% सही, बिल्कुल. आज जो समय आ गया है, और आई कॉल दिस पीरियड एज अ गोल्डन पीरियड. When we can resolve our dependency on China to a great extent. और उसकी शुरुआत हमने की है. जब मैंने कैंपेन शुरू करने की बात करी तो मुझसे बहुत लोगों ने कहा कि ये तो होगा नहीं प्रवीण जी, 1,00,000 करोड़ का टारगेट तो बहुत ज्यादा है. तब मैंने उनको कैलकुलेशन करके बताई पेपर पर कि अगर हमारा आप मिल जाए तो 1,00,000 करोड़. अब आज जैसे अनुराग जी बैठे, अनुराग जी के अंदर पूरे हिंदुस्तान के रेस्टोरेंट है. अब हम अनुराग जी के पास जाए, अनुराग जी हो गए, अनुराग जी आप भगवान के लिए आपकी जो कटलरी है, आपका जो फर्नीचर है, आपका जो ये है, प्लीज आप चाइना से इम्पोर्ट मत करें. तो और लेकिन मैं साथ में अनुराग जी को ये भी कहूंगा, अनुराग जी ये मेरे 100 मैन्युफैक्चरर है हिंदुस्तान के अंदर, आप इन 100 में से किसी से भी ले लीजिए, ये आपको क्वालिटी का गुड्स बना करके देंगे और उससे ज्यादा बढ़िया देंगे. तो मुझे लगता है कि अनुराग जी को उस पर सोचना पड़ेगा. बिल्कुल. तो ये हमें देखिए, ये किसी एक आदमी या एक ऑर्गेनाइजेशन को नहीं कर सकती है. ये हम सबको मिलकर, और इसी उसमें मैं आपको बताऊं कि कल रात को 11 बजे मैंने एक ऑनलाइन सर्वे शुरू किया. जी हाँ. आपके मोबाइल पर भी आया मैसेज, बिल्कुल मैं भरूंगी. और अभी अभी मेरी टीम ने मुझे सुबह बताया कि लगभग 6,000 रिस्पॉन्सेस एक रात में आ गए हैं, और जिन लोगों ने प्लेज ली है उनका परसेंटेज 99.3% है. तो अब क्या है कि ये सेंटिमेंट भी है, सरकार को थोड़ा कैलकुलेटिव बनना पड़ेगा कि हम ऑल्टरनेट यहां पर कैसे देखिए. खाली ये मेरे और आपके करने से नहीं होगा, हम और आप तो देश की खातिर कुछ भी कर देंगे, बट सरकार को रास्ते देने पड़ेंगे, सरकार को बताना पड़ेगा, सरकार को कहना पड़ेगा कि भी हम आपके साथ में हैं, आप आगे बढ़िए. चाइना में इसीलिए वो चाइना की इंडस्ट्री आगे बढ़ती है कि चाइना की इंडस्ट्री 100% गवर्नमेंट प्रोटेक्टेड है, और अगर वह इंडस्ट्री को कोई नुकसान होता है तो सरकार भरती है. अगर हिंदुस्तान की सरकार भी मुझे ये कहे कि भाई आप तो आंख बंद करके प्रोडक्शन करिए, कोई नुकसान होगा तो 3% तक भुगतान उसका सरकार करेगी. आप देखिए हमारे एंटरप्रेन्योर लाइन लगा देंगे. और हमारे यहाँ जो अभी जो अनुराग जी कह रहे थे, हमारे यहाँ इंटेलिजेंसिया की कमी नहीं है. हमारे टेक्नोक्रेट्स अमेरिका और जाकर के काम कर रहे हैं. तो व्हाट आई मीन टू से इज बॉयकॉट इज इजी, बट इन ए स्ट्रक्चर्ड मैनर विद ए फर्म अप्रोच एंड विद ए लॉन्ग ड्रॉन स्ट्रेटजी. Thank you so much, Mr. Khandelwal, Mr. Katyar, for speaking with us and sharing your views. After hearing both of you, I feel that this is not a shot in the dark. This is very possible, and not just the Indian citizens. If they make up their minds to do this, it will happen. But now we'll look up to the government also to incentivize our industry so that the good alternatives are found. And the Atmanirbhar India truly blooms. Thank you so much for speaking with us.